मॉर्निंग पीपल, राधे राधे। एक बहुत ही मस्त दिन दिखा। वापस से बर्फ पड़ी है। कितनी प्यारी लग रही हो। अभी भी पड़ रही है। ओह शिट। थिंग इज अभी 6:20 हो रहे हैं और मुझे अगले 1 घंटे में कैंपस पहुंचना है, क्योंकि आज हमारे टेनिस सेंटर पे टूर्नामेंट है और मेरी 8 घंटे की शिफ्ट है। मुझे अभी 3 बजे तक वहाँ पे रहना है और उसके बाद शाम को वापस आके अभिषेक को स्टोर पे लेके जाना है वापस से। और मेरा 3 सबमिशन है। एज यूजुअल मैं लास्ट एंड डे तक वेट करता हूँ अपना काम करने का, तो मैं कैंपस पे बैठ के काम करने की जगह अपने असाइनमेंट्स करूँगा। सो फटाक से आते हैं एंड आई विल सी यू ऑन द वे। आज पता नहीं क्यों मैंने ब्लैक क्यों चूज कर लिया यार, ऑल ब्लैक। ठीक है ठीक है। चलते फटाक से बैग उठाते हैं, लेट्स गो। लाइट तो बंद करेगा भाई। अरे बाप रे, मैं कार स्टार्ट करने जाने की सोच रहा था। चप्पलों में तो नहीं जाया जाएगा यार, क्योंकि बहुत स्नो पड़ रही है। ये देखो। अरे बाप रे, शिट। अंदर चलो भाई, जूतों में जाएंगे। आई गेस नाउ आई एम रेडी। भाई इस पे भी स्नो पड़ी है क्या? अब चल के देखते हैं। स्नो तो अभी गिर रही है यार। मैं ये फिर से खराब नहीं करना चाहता। शिट, कहाँ से चल के जाऊँ मैं? घूम के जाऊँगा, डजंट मैटर। और मैं कोने कोने से जाऊँगा। सही। कितनी बढ़िया लग रही है ये देखो। सिनेमैटिक बनाने का टाइम तो नहीं है यार। ये सिनेमैटिक तो बहुत अच्छा बनता। स्टेप्स। वाह यार, चद्दर देखो कितनी बड़ी ले रही है, बर्फ वाली है ना। अब मैं ऐसा करूँगा, मैं जिस रास्ते से चल के आया हूँ ना, अब मैं वहाँ से मेरा टायर ले जाऊँगा। देखो मैं इसी रास्ते से चल के आया हूँ, तो उससे क्या होगा ना। अरे यार, इसे कैसे साफ करूँगा? बताओ यार, इतनी बढ़िया कर्व पर यार कार पे बर्फ की है, इसको कैसे खराब कर दूँ मैं? नहीं जाऊँगा आज कॉलेज। ऐसा हो सकता है क्या? अरे भाई खुल। अंदर पूरा पिच ब्लैक अंधेरा है। ओह शिट, ग्लव्स बैग में। वो बढ़िया बात है। ओह शिट, अंधेरा देखो अंदर। तो भाई कार का असली एक तो इसमें फ्यूल भी कम है। आज हो गई, चलो एक सेल्फ में स्टार्ट। लोड भी नहीं लिया जरा सा भी। अरे हो जाएगी साफ। अब इस साइड कैसे ट्राई करें। कांच नीचे नहीं जा रहा भाई, इस साइड का छोड़ो। फ्रंट से तो स्टार्ट हो गई क्लियर होना, बट बोनेट पे बर्फ देखो यार कितनी है। ऑन दी अदर हैंड, व्हाट्स द वर्स्ट टाइम टू नो कि आपने ये वाला ग्लव्स खो दिया? वे मोटे मोटे पहनने पड़ेंगे। चलते भाई, प्रभु का नाम लेके। वाह, आई एम श्योर मैं मेरी फुटस्टेप्स फॉलो कर रहा हूँ। यार इधर से कोई आ रहा है। खुल जा, खुल गई। शेड पर सारे अंदर आएगी। बंद हो जा।
नहीं नहीं, बस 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 बस। हाँ अब दिख जाएगा। मैंने अपनी विंडो बना ली। ठीक है, अरे बाप रे, कोई बात नहीं, उधर की भी खोलते हैं ऐसी, तो खुल ही नहीं रही। अब ना मुझे पूरा मेरे उस पर चलानी पड़ेगी जो मुझे याद है रास्ता, क्योंकि रास्ता तो दिख भी नहीं रहा ना, कोई गया उसके उस पर चलते ट्रैक्स पे। कोई नहीं आ रहा भाई, मुझे थोड़ी थोड़ी विंडो से दिखा है। ओह शिट, ओह शिट, ओह शिट, ओह शिट। यप, मैं उतर गया था नीचे, बट अब ठीक है। ओके, आज मैं कॉलेज बहुत लेट पहुंचने वाला हूँ हालातों से। तो यार कितने प्यारे लग रहे हैं, क्या बढ़िया लग रहे हैं। अभी जैसे इस पे कार चलने लग जाएगी ना, तो यहाँ से तो बर्फ पिघल के साइड में हो जाएगी और फिर यहाँ पे ग्रिप बन जाएगी वापस से। बट अगर और बर्फ पिघल रही है ना, तो पानी बर्फ, पानी बर्फ, पानी बर्फ, मस्त एकदम आइसी रोड हो जाएगी। थोड़ा सा पेट्रोल भरवा लेते हैं, फुल भी नहीं कराएंगे पर थोड़ा भरवा लेते हैं। अबे यार घुसू कहाँ से, रास्ता कहाँ था इसका, मुझे तो रास्ता भी नहीं आता रहा। हाँ ये बेटा, लोगों के ट्रैक्स पे से चल जाते हैं आप अभी। भाई एनएफएस वाला सीन याद आ गया, जब अपन पुलिस को इवेट करने के लिए ना इस पेट्रोल वाले में बम करके मारते थे। वो ना लग जाए बस। ओ दूर ले आया मैं थोड़ा सा, कोई बात नहीं। लेट्स गेट ऑफ। यार साइड में भी बर्फ आ रही है। अरे यार क्या खोले। कुछ है बर्फ साफ करने के लिए यहाँ? आधा टैंक हो गया, इतना बहुत है। लेट्स स्टॉप इट नाउ। एक भी बूंद वेस्ट नहीं होनी चाहिए। $25, थैंक यू। अब यहाँ से निकल के उस पे ऊपर चढ़ के जाना है। अब दिखे मेरी शक्ल, अब तो रोशनी हुई है यार। ये सारा सिर्फ 10-15 मिनट का खेल होता है रोशनी वाला। सो लेट्स स्टार्ट गोइंग। भाई कार चल ही नहीं रही है, शर्ट रिवर्स। कार चल जा चल जा, चल गई। इजी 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 पीजी, इजी पीजी, इजी पीजी। ओके, मैं ये शॉर्टकट लिया करता था हमेशा। किस हिसाब से खड़ी करें हम लोग, इस रेलिंग के हिसाब से खड़ी कर देते हैं। क्या मतलब, इन लोग के लिए इतनी सी स्नो कोई बड़ी बात नहीं है।
आज वो मेरी फेवरेट कुर्सी उन्होंने अंदर रख दी। थैंक यू। हे मैम। हाँ जी हाँ। और इनोवेशन वेस्टिबल का है। ये स्ट्रिंगिंग के लिए टैब्स हैं। ये रैकेट स्ट्रिंग हो चुके हैं ये। मैं आता हूँ। वो बैठ गया शाम में जाके कुछ। वाओ। इतना क्लोज गेम क्यों था? अब ये लोग खेलेंगे गेम्स और हम करेंगे यहाँ पे हमारा असाइनमेंट। ओके देन आई विल सी यू वंस आई एम डन विद माय असाइनमेंट्स। और अभी बज रहे 8, मुझे यहाँ पे 3 बजे तक बैठना है। 9 10 11 12 13 14 2 3 7 घंटे बैठना है अभी तो यार। भूख लगी है मम्मी, भूख लगी है। जस्ट रियलाइज कि मुझे सिर्फ आज 2 असाइनमेंट सबमिट कर रहे हैं। मेरे 3 तो कल ड्यू है, मतलब आज और कल मिला के मुझे 5 देने हैं। आज के जो 2 हैं उसमें से एक तो बहुत ईजी है, 7 क्वेश्चंस, उसमें भी MCQ है ड्रॉप डाउन बॉक्स में, सिलेक्ट किए एंड आई एम ऑल गुड टू गो। वो 5 मिनट का काम है। ट्रैश लेने आए थे BMW में और अभी लोग ऐसे लेके जा रहे हैं। भाई अमेरिका इज क्रेजी यार। बढ़िया चल रहा है। देखो यहाँ पे सारी टीम्स के मैचेस हो चुके हैं ऑलमोस्ट। आज फाइनल्स हैं। आज देखते हैं इनमें से कौन जीतेगा। हमारी यूएनडी कहाँ है भाई? ये रही हमारी यूएनडी। तो इसे क्वार्टर फाइनल्स में बाहर हो गई थी क्या? सैड। ओके श्योर। भाई जो भी है बढ़िया लग रहा है, खुशबू तो बढ़िया ही। न्यू यहाँ पे बैक हमारी किचन में इतनी सारी सप्लाईज रखी हैं। फ्रिज में पिज्जा भरे पड़े हैं। वेजी सैंडविचेस रखे हैं। अभी मुझे आके असिस्टेंट मैनेजर ने दिए हैं मेरे। अब मैं मेरे लिए एक वेजी सैंडविच गर्म कर रहा हूँ। ये सूप लेके आए हैं। अब ये सूप हमें सबके लिए बनाना है और कह रही है अभी मेरी ड्यूटी है हर 15 मिनट में आके मुझे सूप चलाना है। सो इट्स गुड। तो ये वेज ही पर इनको क्या है, सारा खर्चा तो यूनिवर्सिटी दे रही है। बढ़िया लग रही है ना यार ये डेविल। ये लाइट्स मेरा फोकस खराब मत करो यार। ठीक है यार, मेरा सैंडविच में नया अब खाते हैं। ये मैं ज़्यादा गर्म कर दिया यार, गलती कर दी। मैं हूँ और वहाँ स्यापे ना हो, गलतियाँ ना हो, ऐसे कैसे हो सकता है ना? अब खा के देखते हैं। और यहाँ पेपर पड़े हैं एंड आई एम वेरी श्योर मैं पेपर गंदे करूँगा। पेपर दिखाऊँगा मैं। मैदा है बट दैट्स ओके। बस मैं एक गलती है, इसमें बनाना पेपर है यार। मैंने आज तक खाए नहीं, मुझे पसंद भी नहीं थे बट कोई नहीं खाते हैं। देखो ज़्यादा गर्म कर दिया मैंने, इस पे चिपक गया है मैदा। सोचे पेट में कितना चिपकेगा बट खाने में भूख लगी है। इसके बाद कोक पी लूँगा क्या? कोक इसको मार देगा पर कोक कोई और नुकसान करेगा। इट इज़ व्हाट इट इज। दैट्स हाउ लाइफ इज इन अमेरिका। मैं घर जाके रोटी खाऊंगा मैं। थैंक यू। Let's go home. ओ चाबी कहाँ है भाई मेरी कार की? अब बर्फ पिघलना शुरू होगी। देखियो कि ये कैसे जमे हुए हैं। There has been a little change in the plan.
चेंज ये था कि मैं जो सोचा था मेरी 3 बजे तक की शिफ्ट है, वो सिर्फ 1 बजे तक की थी। ये आगे से स्नोमैन हटेगा कि नहीं? जोर से ब्रेक मारो। कार ही स्किड मार रही है, ब्रेक लगी नहीं रही है। वाह, पंगे कम नहीं है ना मेरे को भी। यहाँ पे थी वो कार, अभी भी है। ये देखो, ये कार ना मैंने सुबह देखी थी और ये अभी भी है यहाँ पे, बेचारी ऐसी की है ये भी। कौन सी कार है ये वाली? ये गो फर्स्ट। इट्स माय टर्न। ये होता है बर्फ में जब आपके पास ग्रिप नहीं होती कार में। अरे बाय। पक्का सीधा आ रहा होगा और वो स्पीड में आ रहा होगा, उसको लगा नहीं था कि ब्रेक लगेगी नहीं लगेगी, बिना ब्रेक लगे शू डू। आके गया भाई, वो ट्रक साफ कर किया है रोड। वाह, ब्लो करके यहाँ डाल दी सारी की सारी। मैं 1 फुट ऊंची बर्फ में खड़ा हूँ। से घूम के जाऊंगा, सीधा नहीं जाऊंगा ताकि बर्फ खराब ना हो ना। और यहीं से जाऊंगा मैं। सुबह में यहाँ से चल के गया था यार, फिर बर्फ गिर के लगता। हाँ हाँ। मेरे ट्रैक्स अभी भी यहाँ पर थोड़े हैं, इसका मतलब फिर से बर्फ गिरी है। गिरी है भाई, बर्फ गिरी है और हवा बहुत चली है। दिखाऊं? गिरी नहीं। चलो, यहाँ पे है देखो निशान अभी अभी। आ गया मैं, घर आ गया। घर आया हूँ और घर में घुसा भी नहीं, आते भाई साहब बोल रहे चलो भाई मेरी कार ला रही है प्लीज चलो। कोई बात नहीं, ले आएंगे, चिंता मत करो। तो फिर आज जाना है हमें स्टोर पे, नहीं जाना है? जो आज मैं सुबह बता रहा हूँ हमारा प्लान है, हमें 5 बजे उसके स्टोर पे जाना है। अब वो नहीं जाना, अब सीधा कल जाएगा बंदा काम करने। कितने बजे जाना है कल तुझे? सुबह 9:30 बजे। भाई ले, कितना अच्छा लग रहा है तुझे 9:30 सुन के। ये बंदा भाई पहले स्टोर पे जाकर था काम कर रहे हैं। मेहनत तो बड़ी गई, ये बंदा ने 15-15 घंटे की शिफ्टें करी है स्टोर पे। 15-15 घंटे भाई बहुत बड़ी बात होती है, 15 घंटे काम करना लगातार। चलते इसकी कार लेके आते हैं। अंधेरी रातों में, सुनसान राहों में। कर दी खराब कर दी। मैं सुबह वहां से घूम के आया था। क्यों खोलूं? खड़ा रह उधर ही। भागो। अरे यार, वो देखो कैसी कितनी तेज हवा चल रही है। ये ना स्नो स्टॉर्म, देख रहा? क्या? कौन?
चलते हुए कार दिखा के लाता हूँ, हमें जाना तो इधर है इस रास्ते में, पर मैं इसको कार दिखाने ले जाऊँगा। हाँ ऊपर वाले से चलते हैं। हाँ एक कार है, चलते हुए दिखाता हूँ। देख सामने से आ रही है, हाँ सामने से आ रही होगी। फोर्ड क्या है तो किया वो फोर्ड है जो भी है चलना, सामने यहाँ सामने से आ रही होगी ये कार, या फिर यहाँ से आ रही होगी। हाँ बंदा कूद गया और क्या अभी। अब हमें घूम के उस साइड जाना है। हम कार लेके आए नहीं ड्यू टू सम अदर रीजंस। अब कुछ नहीं, अब ऑल हम गोना डू इज कंप्लीट द असाइनमेंट। आगे शाम को कुछ करेंगे तो करेंगे। इट्स ऑलमोस्ट 3 नाउ, ऑलमोस्ट। ओके गाइस, सो आई विल सी यू इन अ व्हाइल। गुड इवनिंग पीपल। मैं सो के तो उठ गया भाई, मैंने होमवर्क करने के बाद कुछ नहीं किया, मैं बस सो गया था। तो खैर मेरा वीडियो पे भी आने का एक मेन रीज़न ये था कि ना मेरी भी एक फ्रेंड से बात हुई, वो यहाँ पे बैचलर्स कर रहा है, और उससे बात करके आई फेल्ट कि भाई मुझे ये इन्फॉर्मेशन ना इंडियन पेरेंट्स को देनी बहुत ज़रूरी है, स्पेसिफिकली उनके लिए जो अपने बच्चों को बाहर भेजना चाहते हैं बैचलर्स करने के लिए, या फिर जो स्टूडेंट्स भाई बाहर जाना चाहते हैं ना बैचलर्स करने के लिए। मैं उसकी बात नहीं बताऊँगा, मैं आपको सिर्फ एक सिचुएशन समझा देता हूँ फटाक से यूएस की क्या चल रही है फ़िलहाल। यूएस में बैचलर्स करना, जनरली बैचलर्स 4 साल की होती है, उसमें कोई यूनिवर्सिटीज़ ऐड ऑन कोर्स दे देती है जिसमें मास्टर्स भी साथ में होती है, कभी 5 कभी 6 इतने साल में हो जाती है। सिर्फ बैचलर्स करने आओ 4 साल, ठीक है। यूएस में एवरेज फीस बैचलर्स की नहीं तो भी $1 लाख आपकी कहीं नहीं गई टोटल बैचलर्स की। पर ईयर लगा लो आप $20,000 से $25,000, एंड $25,000 आप 86 अभी प्राइस चल रहा है उससे कंपेयर करके देख लो कितना हो जाता है, ठीक है। ऑन दी अदर हैंड इतना ही आप लिविंग एक्सपेंस पकड़ लो पूरे 4 साल का, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस जगह पे रह रहे हो, बढ़ भी सकता है कम भी हो सकता है। बट द मेजर थिंग इज़ जो मैं यहाँ कन्वे करना चाहता हूँ, भाई कुछ होते हैं जो बहुत वेल टू डू फैमिली से आते हैं, उन्हें आगे पीछे देखने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। उन्हें कोई स्ट्रेस नहीं होता किसी भी तरह का, उनके पेरेंट्स देख लेते हैं। बट कुछ होते हैं जो भाई अपने घर से 1 सेमेस्टर की 1 साल की फ़ीस 2 साल की फ़ीस मैक्सिमम करके चलो आ जाते हैं, फिर सोचते हैं यहाँ काम करके कर लेंगे हम लोग, है ना। क्लासेस तो सोचते हैं क्लासेस 2 दिन की 4 दिन की 5 दिन की होगी, बाकी हम पार्ट टाइम काम कर लेंगे और फीस निकाल लेंगे। और अब आपको पता ही होगा ट्रम्प आया होगा, डिपोर्टेशन के कितने सीन चल रहे हैं। तो स्टूडेंट्स आर नॉट अलाउड कि भाई वो ऑफ कैंपस काम कर सके, ठीक है। और जो ऑफ कैंपस काम करते हैं ना उसको ओपीटी बोलते हैं। 2 तरह के होते हैं, सीपीटी ओपीटी। सीपीटी इंटर्नशिप, ओपीटी आप प्रॉपरली बाहर काम कर रहे हो वर्क परमिट पे। तो सीपीटी इंटर्नशिप वो बैचलर्स में आपको पता ही कहाँ मिलती है, वो मास्टर्स वालों को मिलती है इंटर्नशिप, जो मुझे मिलने वाली वेरी सुन। द थिंग इज़ घुमा के फिर से कि बैचलर्स बाहर काम नहीं कर सकते, बाहर काम करते हुए पकड़ेगा तो उन्हें उठा के इधर डिपोर्ट करेंगे। बाइडन के टाइम पे थोड़ा लीनियंट था, ट्रम्प वो छोड़ेगा नहीं, बच्चे पकड़े जा रहे हैं, सुना है मैंने। तो अब सोचो आप एक मिडिल क्लास फैमिली से आ रहे हो, ठीक है, उसके बाद आप चलो 1 साल की फ़ीस करके आए हो, उसके बाद यू हैव नो जॉब, आप कोई बाहर काम नहीं कर रहे हो ना, आप ऑन कैंपस काम कर रहे हो, आपका डेली एक्सपेंसेस का खर्चा भी नहीं निकल रहा है। अब आप सोचो आप किस सिचुएशन में आके फंसे हो। ऑल आई वांट टू कन्वे इज़ अपना फाइनेंशियल बैकग्राउंड, अपना फैमिली बैकग्राउंड, सारा कुछ भाई एनालाइज करके प्लान करके फिर ही आना। एंड व्हाट आई वुड पर्सनली सजेस्ट यू गाइस इज गो फॉर द शॉर्टर रन। उस शॉर्ट रन के लिए जाओ जो आपको एक लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट देगा। आई मीन मास्टर्स करने जाओ। मैं खुद यहाँ पे MBA करने आया हूँ, ठीक है। MBA 2 साल की होती है, मैंने 1.5 साल की पकड़ी है। मैंने इंडिया में रिसर्च कम की थी, ठीक ठाक की थी, मैं उस हिसाब से यूनिवर्सिटी चूज़ करके आया। यहाँ आके मैंने 15 दिनों के अंदर, मेरा क्लास स्टार्ट होने वाले 15 दिनों में मैंने उतने टाइम के अंदर अंदर नई यूनिवर्सिटी ढूंढी जो मुझे और कम और सस्ते में सेम चीज़ प्रोवाइड कर रही हो। मैंने ढूंढ के मेरा एडमिशन ट्रांसफ़र करवाया उसमें। तो ऑल आई वुड डू इज़ भाई आई वुड सजेस्ट रिसर्च करो, पैसे बचाओ एंड अपना प्लान बना के आओ यार, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है ये, ठीक है। एंड बाकी अगर आपको कोई गाइडेंस वगैरह चाहिए ना, फील फ्री टू कॉन्टैक्ट मी। मेरा इंस्टाग्राम यूट्यूब के बायो में भी है। एंड या जस्ट टेक्स्ट मी देयर, कमेंट्स में करो, जो भी करो, आई विल गाइड यू गाइस। मैंने आइल्स की हुई है, ठीक है। मैं बैचलर्स इंडिया से करके आया हूँ, मैंने उसके बाद आइल्स की थी। मैंने UPSC भी की हुई है, मेरा प्री में GS भी क्लियर था, वो अलग सीन है, वो सब बाद में बताऊँगा मैं, ठीक है। आइल्स में आई स्कोर्ड लाइक 7.5 ओवरऑल। मेरी रीडिंग लिस्टिंग थोड़ी ठीक थी तो उसमें मेरे 8 बैंड्स आए थे। फिर US इंटरव्यू मैंने खुद प्रिपेयर किया था 2 दिन में। एंड या
तो ये मेरी एक ब्रीफ इन्फॉर्मेशन थी। अगर आप लोग को ऐसा हो ना कि भाई मैं किस बेसिस पे आपको सजेशन दे रहा हूँ, तो हाँ, मेरे को यूएस में 6 महीने भी हो चुके हैं एंड देखा मैंने भी बहुत कुछ देखा है यहाँ पे आके। तो फील फ्री टू कॉन्टैक्ट में अगर आपको कुछ डाउट्स हैं। एंड या यूएस वालों, स्टे सेफ, ठीक है। काम नहीं करो भाई इलीगल, ठीक है। मैं ऑन कैंपस काम करता हूँ, अभी आपने देखा ही होगा, ठीक है। एंड मुझे 3 महीने में, अभी मई में, अभी फेब चल रहा है, मई में मेरी इंटर्नशिप है, मेरी सीपीटी लगने वाली है। तो आई विल बी लाइक एलिजिबल टू वर्क 40 आवर्स अ वीक ऑफ कैंपस। उसके बाद मैं इस दिसंबर में मेरे ये एमबीए पूरी हो जाएगी, जनवरी में आई विल बी ग्रेजुएटिंग, और उसके बाद मुझे मेरी ओपीटी मिल जाएगी विच सेज कि मुझे वर्क परमिट मिल जाएगा, एम्प्लॉयमेंट ऑथराइजेशन, जो मैंने पिछले ब्लॉग में दिखाया था, जो अभिषेक को कार्ड मिला है वही सेम कार्ड मुझे मिलेगा। इस जिसका थोड़ा असाइलम वाला केस था, मेरा लीगल स्टडी वाला रहेगा। तो आई कुड अप्लाई फॉर जॉब्स, जो कि यहाँ के अमेरिकन रेसिडेंट्स जो अप्लाई करते हैं ना जॉब्स के लिए, बैंक्स लगा लो, बड़े बड़े ऑफिस में लगा लो, ऑल दो स्टफ, मैं भी अप्लाई कर सकता हूँ। मेरी क्वालिफिकेशन होगी, मैं उतना कैपेबल होंगे तो मुझे जॉब्स मिल जाएगी, ठीक है, ओके। एंड मैं भी शायद मैं इस व्लॉग को अब यहीं ख़त्म कर दूँ, बिकॉज अभी मेरा कोई प्लान नहीं है। मैं सिर्फ वापस पढ़ने वाला, मतलब पढ़ना तो क्या यार, असाइनमेंट्स पूरे करूँगा, ये ब्लॉग एडिट करूँगा, ये डालूंगा एंड आई विल गो बैक टू स्लीप। तो राधे राधे, आई विल सी यू गाइज टुमारो ऑन डे 6। आज डे 5 है, डे 5 को हम, डे 5 बहुत पीसफुल गया यार मेरा। संडे था ना आज, मज़ा आया। कल डे 6 है, लेट्स सी व्हाट डे 6 हैज़ फॉर मी। ओके, गुड नाइट, राधे राधे। मैं तो सो